तो हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी। तो देखिए आज हमने मंगवाया है विंटर स्पेशल। थोड़ा सा पार्सल हमारा खुला हुआ है, देखते हैं कैसा है। तो देखिए ये हमने मंगवाया था बहुत ही प्यारा ब्लैंकेट। वैसे कलर चेंज लग रहा है लेकिन देखते हैं क्वालिटी कैसी है। तो देखिए दोस्तों, इसका कलर जो है, इसकी ब्राइटनेस जो है बहुत अच्छी है। वैसे ये बहुत पतला है, जैसे कि हल्की ठंड के लिए ठीक है। और बाकी कलर कॉम्बिनेशन बहुत शानदार है इसका। देखिए देखिए दोस्तों, इसका कलर कॉम्बिनेशन बहुत ही अच्छा है। जो कलर जो दिए हैं बहुत ब्राइट है और अच्छी क्वालिटी का है। हल्की ठंड के लिए बहुत अच्छा, आप मंगवा सकते हैं। कहाँ से मंगवाए, कितने का मंगवाए, इसके लिए मुझे और हाँ, सब्सक्राइब करना ना भूलें।